तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल क्रैकर ऑफिशियल पर। तो दोस्तों फिर से आज एक बार हम नई वीडियो लेके आपके लिए। दोस्तों आज की वीडियो में फिर से हम अनबॉक्सिंग करना दे। तो इस वीडियो में हम कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग करेंगे, जैसे कि अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टाइटल में देखा ही होगा। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, हमें सोशल मीडिया पर फॉलो कीजिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चलिए दोस्तों आप देख सकते हैं ये लैटकर कंपनी का मैंने कीबोर्ड लिया है। 290 का मुझे पड़ा लोकल मार्केट से। जब भी अवेलेबल होगा इसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। तो दोस्तों प्रॉब्लम ऐसी होगी कि मैंने लोकल मार्केट से खरीदा है। ऑनलाइन इसकी प्राइस कितनी होती है मुझे पता नहीं, पर फिर भी मैं आपको सस्ते से सस्ता कीबोर्ड और अच्छी क्वालिटी का कीबोर्ड की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में जब भी अवेलेबल होगी डाल दूँगा। तो अभी वीडियो तो दोस्तों यहाँ पे मैंने ऐसे कीबोर्ड को ले लिया है। तो जैसे कि मैंने आपको वीडियो में पहले बताया 290 में मैंने इसे खरीदा है, यानी कि 290 रुपीज़ में मैंने इसे खरीदा है लोकल मार्केट से। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं लैटकर कंपनी ब्रांडेड कंपनी का लिया है मैंने इसे। उसके बाद इसके अगर आप फीचर देखेंगे तो इसकी कीज़ बहुत ही अच्छी है। उसके बाद विंडोज़ 7, 8, 9, विस्टा 10 हर विंडोज़ को ये सपोर्ट करता है। उसके बाद मैक ऑपरेटिंग सिस्टम का भी ये सपोर्ट करता है। तो दोस्तों अब इसे ओपन करके देखते हैं। तो दोस्तों ये सील आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसे मैंने चेक करने के लिए खोला था पहले। अब फिर से इसे मैं ओपन कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ इस तरीके का कीबोर्ड है हमारा। बहुत ही अच्छी क्वालिटी दिख रही है इसकी। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे बटन के साइज़ भी बहुत परफेक्ट है। हर एक बटन बहुत ही प्रिसाइजली फिट किया गया है इसके अंदर। तो इसे ओपन करके देखते हैं हम अभी। तो दोस्तों कीबोर्ड को बाजू में रखते थे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वारंटी कार्ड है इसका। इसे मैंने फिलअप तो नहीं किया है, लेकिन फिर भी देख लेते हैं अंदर। तो कुछ इस तरीके का है ये। इसके बाद इसे भी हम साइड में रख देंगे एक बार और फिर से कीबोर्ड को लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आप कीबोर्ड देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का कीबोर्ड है हमें यहाँ पे मिल गया है। उसके बाद पीछे से भी आप देख सकते हैं इसको बहुत क्वालिटी अच्छी है। तो इसका मैं कैरी बैग को निकाल लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने कैरी बैग निकाल लिया इसकी। तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी का दिख रहा है ये, यूज़ करने में भी बहुत अच्छा है। उसके बाद टच को मैं आपको दिखाता हूँ, बहुत ही क्लिक टच है इसका, सिंपल है टच करने के लिए। उसके बाद इसके ऊपर के साइड में भी बहुत से बटन दिए गए हैं, जिससे हमें कंप्यूटर को ऑपरेट करने के लिए बहुत ही आसानी होगी। मतलब आप देख सकते हैं यहाँ पे पावर ऑफ का बटन भी यहाँ पे दिया गया है। उसके बाद वॉल्यूम अप वॉल्यूम डाउन का बटन है यहाँ पे, गाना प्ले पॉज करने के लिए बाकी के बटन से। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप इसके कैप्स लॉक नम लॉक वगैरह की कीज़ भी बहुत अच्छे हैं यहाँ पे, लाइट्स। तो अभी इसे हम कंप्यूटर में सेटअप करेंगे, लेकिन उससे पहले इसके वायर की क्वालिटी देखते हैं। तो दोस्तों वायर भी अच्छी खासी मिल गया हमें, अच्छी क्वालिटी की लैटकर कंपनी की यूएसबी यहाँ पे मिल गया हमें, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो इसे हम अभी कंप्यूटर में फिट करेंगे। तो चलिए दोस्तों इसे कंप्यूटर में फिट करते हैं। दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा कंप्यूटर रन हो चुका है। तो मैं इसे अब एंटर कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मेरा कंप्यूटर चालू हो चुका है। तो ये देख सकते हैं आप यहाँ पे मेरा सेटअप कुछ अलग तरीके का है। मैंने यहाँ पे बड़ी सुंदर दिखती हो। उसके बाद इसमें असिस्टेंट भी इंस्टॉल किया है। तो आप बहुत से आवाज़ सुन सकते हैं यहाँ पे। बात दिल की तो दोस्तों यहाँ पे मैं सिंपली नोटपैड ओपन करके दिखाता हूँ आपको। सच कह रहा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मेरा पुराना कीबोर्ड है, जेबियन कंपनी का ही है अभी। तो इस पर मैं टाइप करके दिखाता हूँ आपको। मेरे कुछ बटन्स काम नहीं कर रहे। आप यहाँ पे अगर देखेंगे तो मैं टाइपिंग करते वक्त मेरे कुछ लेटर्स देखे, अभी मैं यू को दबा रहा हूँ तो यू काम नहीं कर रहा है, इसलिए मैंने कीबोर्ड बदला है। तो आप नए कीबोर्ड का सेटअप करते हैं। यहाँ पे मैंने सिंपली से सीपीयू को उल्टा कर लिया। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे वायर्स। तो ये मेरी कीबोर्ड के वायर में इसे निकाल देता हूँ बाहर। तो निकाल लिया मैंने इसे बाहर। अब हम नया कीबोर्ड, इसमें सिंपली मैं इसके वायर को ओपन कर देता हूँ अभी। तो ये ओपन हो चुके हैं वायर।
तो मैं अभी इसे यहाँ पे लगा देता हूँ। तो दोस्तों मैंने इसे ज्वाइन कर दिया अंदर, और अब देख सुना होगा आपने ये पीसी की आवाज़ शुरू हो गई, आवाज़ डिवाइस कनेक्शन की आवाज़ आ गई, यहाँ पे साउंड हो चुका है। तो मैं सिंपली इसे स्टार्ट करके आप ये देख सकते हैं यहाँ पे कीबोर्ड कनेक्ट हो चुका है। मैं यहाँ पे नाम लॉक की दबा के दिखा रहा हूँ आपको, ये लाइट स्टार्ट हो रही है यानी कि कीबोर्ड चल रहा है। तो अभी इसे स्टार्ट करके देखता हूँ मैं। तो फिर से एक बार हम सिंपली नोटपैड को ओपन करेंगे और टाइप करके देखेंगे कुछ तो भी। तो यहाँ में मैं टाइप करता हूँ सिंपली हेलो। तो जैसे आप देख सकते हैं पूरी तरीके से ये काम कर रहा है, और यहाँ पे नीचे दिखा रहा है कि इंस्टॉलिंग ड्राइवर सॉफ्टवेयर। तो दोस्तों यहाँ पे ड्राइवर सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होती ये चालू हो जाएगा आपका कीबोर्ड। तो दोस्तों बहुत ही अच्छे तरीके से काम कर रहा है ये। टच बेस का बहुत परफेक्ट है, हर केस के परफेक्टली काम कर रही है। तो मैं आपको अब दोनों तरफ से टाइपिंग करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों अब मैं सिंपली कुछ तो टाइपिंग करना लूँ और हम देखेंगे कि ऊपर ये अच्छे तरीके से काम करता है या नहीं। तो दोस्तों सिंपली मैंने नोटपैड को ओपन कर दिया। तो यहाँ पे हम टाइपिंग करते हैं अभी हेलो कॉमा वेलकम टू क्रैकर हैकर ऑफिशियल। तो जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से कीबोर्ड काम कर रहा है। नीचे टाइपिंग कर दे कुछ और, प्लीज़ सब्सक्राइब टू आवर चैनल। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए, और हमारे चैनल पर अगर आप नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो ये थी हमारी वीडियो कीबोर्ड के अनबॉक्सिंग पर। तो दोस्तों वीडियो की क्वालिटी कीबोर्ड की क्वालिटी बहुत अच्छी है हमें यहाँ पे मिल चुकी है। और उसके बाद इसकी जो वारंटी हमें 12 महीनों की यानी कि 12 मंथ्स की इसकी वारंटी हमें मिलती है कीबोर्ड के साथ ही साथ। अगर इसकी आप क्वालिटी देखें तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी है और सस्ते में मिले हमें। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो अगर पसंद आती है तो मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसे लगती है। और अगर आपको अपने कंप्यूटर के बूट एनिमेशन चेंज करने तो उसके बारे में भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। मैं आपको ज़रूर वीडियो बना के दिखाऊंगा कि कैसे चेंज करने हैं। ये कि हमारे और एक वीडियो अनबॉक्सिंग के ऊपर अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, और सब्सक्राइब करने के बाद बाजू के बेल को दबाना ना भूलिए, मतलब आपको हमारे हर नोटिफिकेशन मिलती रहेगी।